बैक टू माय न्यू गेम प्ले वीडियो। आई होप आप सब ठीक ही होंगे। सो दिस इज माय फर्स्ट गेम प्ले वीडियो ऑन माय चैनल। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो अब हम खेलने वाले इजी पे। इस पे रखते हैं हम केवल ग्रैनी या ग्रैंडपा। ग्रैंडपा, हाँ ग्रैंडपा। स्टार्ट। लोडिंग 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 हो रहा है अभी तो। उधर स्टार्ट डे 1। चलो यहाँ पे कुछ है तो नहीं है। आगे चलो। और एक ग्रैंडपा। तो नीचे चलो पहले। चलो तो नीचे से जाओ। अब इतने में ग्रैंडपा आएंगे। आ जाओ ग्रैंडपा, जल्दी आ जाओ, जल्दी जल्दी आओ। ग्रैंडपा आ ही नहीं रहे गाइस। आ जाओ यार ग्रैंडपा, प्लीज कम, प्लीज कम ग्रैंडपा। छोड़ो, हम ही चलते हैं। अरे ये कहाँ ठुक गया मैं। अब बस यहाँ पे ना हो ये। चलो चलते तो ये दिख जाते हैं मुझे। ड्रॉ में क्या है गाइस, चेक कर। तो नहीं, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ है भी। पहले से खोलते हैं। जल्दी खोल। कुछ है ही नहीं क्या। पीछे पीछे मिल गया हमें गाइस, हेलीकॉप्टर की मिल गई। तो हम करने वाले हैं हेलीकॉप्टर्स की। यहाँ पे कुछ है ही नहीं क्या। अरे मार दिया, शिट। क्या हो गया गाइस, ये मार दिया मैं। बैड बॉय, शर्म नहीं आती है तुझे मारते हुए ग्रैंडपा। चलो कोई नहीं, अभी गाइस डे 2 आ गया हमारा। वही इतनी जल्दी हमारा डे 1 खत्म हो गया। अच्छा नहीं लग रहा मुझे। चलो मैं पीस ऑफ पिक्चर मिल जाते, वो मिल गया था हेलीकॉप्टर की। ड्रॉ में कुछ है, स्पार्क प्लग का में कुछ नहीं करना है। तो चलो। ओह क्या बचाऊ। नीचे जाने देते ऐसे, गाइस नीचे जाने देते। तो ग्राउंड फ्लोर पे पूरा छान लेता हूँ कुछ हो तो। दो लोग का क्या करूँगा मैं। चलते ऊपर गाइस जल्दी से। क्या गाइस ग्रैंडपा ना आ जाए। आ गया, भागो भागो यार भागो। 2 पीस ऑफ पिक्चर मिल गया हमें गाइस। तो वो भी शायद से ग्रैंडपा आएगा यहाँ पे, जैसा कि मुझे लग रहा है। क्यों नहीं आई है। आजा, मैं जाऊंगा तो आएगा। ये तो हद है कोई। वेपन की मिल गई, बढ़िया बढ़िया। अब मिल तू ग्रैंडपा। पार्टा से हेड शॉट मारूंगा। बढ़िया बढ़िया बेटे, गन मिल गई।
गिर क्यों गई? रहनी थोड़ी ना है ये। ओ बुड्ढू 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 आजा आजा। कोई देख किधर हूँ मैं? ओ बुड्ढा मर गया। बुड्ढा की दो, चलो की दो जल्दी चलो। जल्दी से सिक्योरिटी रूम खोलते हैं पहले। इसमें कुछ था। सिक्योरिटी रूम से ऊपर से सारा सामान जो नीचे मिला हमें उसे ऊपर पहुंचाते हैं। पहले फिर इस फ्लोर में से स्टार्ट करेंगे ढूंढना। तो चलो हेलीकॉप्टर मैनुअल पहले, मैनुअल इसके अंदर होती है। चलो कोई बाबू यहाँ पे नहीं थी शायद। बाथरूम के अंदर था। चलो मैंने ये नहीं खोला शायद। अभी आगे वाला गेट खोल देंगे हम। जल्दी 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 जल्दी। अब मेरे ख्याल से ग्रैंडपा जिंदा हो गया होगा। तो पहले गन जाते हैं गाइस। तो साथ में रेंच लेकर चल लेते हैं नीचे। चलो रेंच का काम भी हो जाएगा। चलो जल्दी से चलो, रेंच का काम हो गया हमारा। भगो गन लो जल्दी से। अब इसमें एमो लोड करनी है हमें। अब देखते हैं सर्ची कहाँ से आती है। हो ग्रैंडपा जल्दी आ, जल्दी आ ग्रैंडपा, ग्रैंडपा जल्दी आ जा यार। माय टाइम वेस्ट कर रहा है तू। आजा, आई नहीं रहा ग्रैंडपा। ऐसा तो नहीं जिंदा ही ना हुआ अभी। जल्दी आ ग्रैंडपा यार। ग्रैनी होती है एक चीज गिराता आ जाती है। अरे यार मैंने गिरानी क्यों नहीं लगाई? अब मैं गिरानी लगाना भूल गया। शूट छूट गया। ओ भाई बच गया था अभी। 2 मिनट प्लेट गिरा। ये क्या कर रहे हैं? नीचे से बोलाते जल्दी से। साइड हो, नीचे से बोली आते जल्दी से। फिर जो ग्रैनी को ग्रैंडपा का कुत्ता होता है उसका वो करेंगे भी। इसके क्लॉक के अंदर कुछ तो नहीं था। इसके अंदर क्या है? इसके अंदर स्टंगन हो सकती है। इसके अंदर कुछ नहीं। वेस्ट हो गया टाइम। यहीं पे फेंक दो। ये कौन सी की है? अच्छा तो सिक्योरिटी की है। किचन में जाओ, किचन में छान लो पहले क्या क्या है। कटिंग ब्लास्ट मिल गया हमें। माइक्रोवेव में क्या है? बोट की का क्या करेंगे हम? इसमें कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। इसमें क्या है? भाई कुछ है ही नहीं क्या? जल्दी से इसके कुत्ते के पास चलते हैं। चलो जल्दी चलो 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 चलो।
चलो बढ़िया, हमें क्लोबार मिल गया। अब सबसे नीचे जाते हैं। क्रोबार में क्या मिलता है चलिए देखते हैं। करंट पता जो वो होने वाला होगा जिंदा। कुछ है इसमें काम को। स्टंगन बढ़िया, स्टंगन मिल गई मेरे पास बढ़िया। इसके नीचे जाते डक टेप हो सकती है। स्पार्क प्लग, सॉरी ग्लास फ्यूज। तो पहले क्या करें, ग्रैंड पको छोड़ो, पहले से तक के होते हैं। चलो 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 जल्दी जल्दी जल्दी। फेंको से एक पीस ऑफ बीच चुका है। ऐसे हो, ऐसे हो, नीचे हो। गैसोलीन में मिल गया बढ़िया। चलो ड्रॉप कुछ है, सेफ्टी मिल गई बढ़िया। सेफ्टी मिल गई। तो इसमें देखते पहले कुछ है। पोर्ट स्टीयरिंग का क्या करेंगे हम। ग्रैंड पसंद हो गया होगा। मेरे पास तो कुछ है भी नहीं इसको मारने के लिए। ओ आ गया, मैं क्या करूं। भगो, जल्दी जल्दी भग सकते हो जल्दी। भगो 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 भगो। भाई क्या ही चकमा दिया। चलो चलो बढ़िया, ये तो मिला हमें स्टंगन। अब देखते हैं कौन क्या कहेगा। चलो ग्रैंडपा जल्दी आओ, चलो मरने के लिए रेडी हो जाओ। ग्रैंडपा where are you? Here I am। मरने के लिए आओ जाओ। ग्रैंडपा कितने हो, कितने है ग्रैंडपा। ग्रैंडपा where are you? Here I am। जल्दी आ जा। ओ, ओ, अभी भाई मैं आउट हो गया था। ड्रॉप, जल्दी से क्या करना है मुझे। सेफ की से खोलते हो जल्दी से। हेदो ये वाला सीन याद आ रहा है। फिर नीचे क्रोबार से लेके चलूंगा, क्या मिलेगा मुझे। अरे यार डोर हैंगल का क्या करूँगा मैं। जल्दी चलो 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 चलो। यहाँ मुझे एक पीस ऑफ पेपर चाहिए, पता नहीं किधर है, मिल ही नहीं रहा है गाइस। चलो अबे कुछ है नहीं, कुछ मिल ही नहीं रहा यार, क्या करूँ मैं, मुझे कुछ मिल ही नहीं रहा। हेलीकॉप्टर मैनुअल भी ले चलो। कहाँ पे होगी पीस ऑफ पिक्चर। यहाँ तो कोई थी जो मुझे नहीं दिख रही। पहले देते हैं उसे लेकर चलो। पहले कटिंग प्लास से वो काट देते हैं। हाँ ओ ये रही। चलो बढ़िया, अब डक टेप बची है केवल। डक टेप कहाँ होगी। अरे कटिंग प्लास कहाँ है, यहीं पे तो था, यहाँ पे। चलो
गन भी तो लानी पड़ेगी। चलो चलो चलो, ड्रॉप। अब पीस ऑफ इट चलाते हैं पहले साथ। चलो ड्रॉप। चलो कहाँ पे पीस ऑफ इट ये थी, ये कहाँ अटक गई? मिल ही नहीं रही थी। चलो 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 ड्रॉप। बस थोड़ा सा सामान हो बचा है। पीस ऑफ इट 3 चीज़ें शायद से और बची है वो नीचे से लानी। कैसे लिया मैंने। अब बच गया की और स्पार्क प्लग। नहीं, ओह शिट गाइस, मर गया मैं। अबे यार डे 3 है मेरा। अबे यार क्या मैंने किया, ये मर गया। बहुत गंदा लगा। क्यों मरा मैं? ज्ञान पा बहुत गंदा है, बहुत गंदा ज्ञान पा है। ज्ञान पा वेरी बैड बॉय। गाइस मैं सच सच कह दो, अगर मैंने एक बार ग्रैंडपा को मार दिया ना, मेरा एस्केप हो गया पूरा। ऐसे हो ही गया, अभी तो क्या ही बस। चलिए तो चलो फाइनल इसे देखते हैं यहाँ। स्टंगन। चलो अब पहले ये खोलते स्टंगन से। शूट, ये खुला, बढ़िया। एमो लेते हैं इसकी। चलो ड्रॉप, ऊपर खड़े होते हैं। अब ये कटिंग प्लस, नीचे बैठो। चलो खड़े जाते हैं। अब इसे निकले नॉस्फेराटू। क्या निकला? पैडलॉक की बात फालतू खोल दिया मैंने। पीस ऑफ इट। चलो लग गई। चलो इस ड्रॉ में क्या है? गाइस तक एक भी मिल गई, बढ़िया। एस्केप हो गया हमारा। ओ भाई बढ़िया, सही है। मैंने देख लिया ड्रॉ में क्या है। ये तो वहाँ पे ढूंढ रहा होता। मैनुअल अभी पहले ही मिल गई थी, की भी मिल गई। अब चाहिए हमें गन। शूटिंग बहुत सारी, वो लगवा दे मुझे, एमओ को कोई काम ही नहीं है। ये मेरा फेवरेट पार्ट है। टनन देखो, पहले तो हो भी गया, दूसरा भी हो गया। क्या मुझसे बंगाली शूटिंग में, सॉरी बेइज्जती हो गई मेरी तो। देखो गाइस 4 बारी में ना, पता नहीं। आज एक बार आप बता दें मैंने कितनी बारी में किया कमेंट में। चलो लास्ट व्यूज उठाओ। चलो
ग्लास फ्यूज लगा दिया हमने। ये वाला गेट खोल देते हैं। भागो खोलो। अब सामान यहाँ से ले लेंगे हम जल्दी जल्दी। पहले लेंगे ये गैसोलीन। अब हम भरेंगे इसमें गैसोलीन। हाँ, फ्यूल के ऑप्शन में भरेंगे गैसोलीन। इसे टैप करके रखेंगे। अब वो थोड़ी हवी हो जाएगा फुल थोड़ी देर में। हो रहा है होने वाले फुल होने वाले हो गया ड्रॉप। अब चाहिए हमें डक्ट टेप उसके लिए। चलो डक्ट टेप यहाँ थी। चलो उठाओ जल्दी से। उठाओ। चलो टेप लगाओ। अरे बस। चलो। हेलीकॉप्टर की फाइनली गाइस एस्केप हो गया है। एस्केप। ग्रैनी रुको। ग्रैनी चैप्टर 2 का एडी गेमिंग ने किया है एस्केप। वाह। हेलीकॉप्टर एस्केप। स्टार्ट इंजन कर दिया एडी गेमिंग ने। एंड ऑफ ग्रैनी चैप्टर 2। अब आओ ग्रैंडपा। हाँ, ग्रेड 3 में ही कर दिया। बाय ग्रैंडपा, मिलते हैं फिर। बाय। तो गाइस इसी के साथ करते हैं अपनी वीडियो को एंड। तो गाइस आप बताना आपको वीडियो कैसी लगी। आई होप आपको अच्छी लगी हो। तो गाइस मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय।